छोटा सा पपी और एक क्यूट सी कैट बेस्ट फ्रेंड होते हैं। दोनों पार्क में रोज साथ खेलते और घूमते हैं। एक दिन पपी उठता है लेकिन कैट कहीं नहीं मिलती। पपी गली, पार्क और सड़क सब जगह कैट को ढूंढता है। रात हो जाती है, बारिश शुरू हो जाती है। पपी बेंच के नीचे अकेला बैठा रोता है। सुबह होती है, दूर से हल्की सी म्याऊं की आवाज आती है। पपी देखता है कैट वापस आ गई। दोनों दौड़कर गले मिलते हैं। सच्ची दोस्ती कभी खो नहीं सकते।